अस्सलाम वालेकुम। कैटल फार्म के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ज़मीन पर बहुत तेज़ी से काम चल रहा है, अच्छी प्रोग्रेस है। ये एक हमारे क्लाइंट हैं जिनका यहाँ पर कैटल फार्म तैयार हो रहा है माशाल्लाह से। कैटल एंड गोट फार्म बेसिकली इनका पर्पज़ है और बहुत प्रोफेशनल तरीके से ये माशाल्लाह से चीज़ों को लेके चल रहे हैं। बाउंड्री वॉल प्रोजेक्ट है हमारे अल्हम्दुलिल्लाह और बहुत तेज़ी से चीज़ें बिक रही हैं और सारे प्रोफेशनल लोग अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ज़मीनों पर जो है वो काम स्टार्ट करने का अच्छी कम्युनिटी बिल्डअप हो रही है माशाल्लाह से। तो अगर आपको कैटल फार्म के हवाले से ज़मीन रिक्वायर्ड है तो कांटेक्ट कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम।